आज एक छोटी सी बिल्ली ही आपको बता देगी कि कुरान क्या है और इसकी क्या वैल्यू है। दरअसल दोस्तों, जब कुछ लोग बिल्ली पर यह एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं कि क्या बिल्ली कुरान पर चलेगी या नहीं, तो उसके लिए वो कैट फूड अपने हाथ में लेते हैं और उसे कुरान शरीफ के ऊपर घुमाते हैं, मगर बिल्ली कुरान के ऊपर नहीं चढ़ती, बल्कि वो तो कुरान शरीफ के चारों साइड घूमती रहती है और एक बार भी कुरान के ऊपर अपना पैर नहीं रखती। सिर्फ यही नहीं, और भी बहुत सी ऐसी वीडियोस हैं जिनमें देखा जा सकता है कि बिल्ली कुरान के ऊपर नहीं चढ़ती हैं, लेकिन जब उनके सामने किसी और किताब यानी दुनियावी किताब को रखा जाता है तो उस पर बहुत आसानी से चढ़ जाती हैं। ये भी जानती हैं कि ये अल्लाह की किताब है। अब बताओ, इनके दिमाग में ये बात किसने डाली कि कुरान क्या है और इन्हें इसकी इज्जत करनी है। यकीनन ये समझ इनको अल्लाह ने दी है। सुभान अल्लाह।